हमजा को लाएंगे ऐसा फिर भी अबू को एक दफा कह दे जुकाम का। जुकाम इतनी बड़ी बात नहीं होती सारे हो गया है। मैं कहता हूँ और भी ना हो जाए। वो हमारे बकरों को भी जुकाम है। वो पानी का क्या बकरा क्यों कौन सा खावा नहीं है जो बेल दे दो। ना वो दोस्त तरफ बिल्कुल ग्राउंड नहीं खड़ा वो इन्होंने बाहर निकाल दिया वापस यार बाहर आने का बच्चा पूछल के जब नहीं पड़ा ये जो ये चाबी ये वाला अच्छा नहीं है चाबी से हम उठाएंगे सारे सबसे बड़े जल्दी तरीके से करते हैं को पकड़ के आ गया।